हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त हमदा खान और आप देख रहे हैं टेक्निकल किंग यूट्यूब चैनल। तो अगर अभी तक आपने टेक्निकल किंग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहां से रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और इसके बाद एक बेल का आइकन आएगा, उसको ही प्रेस कर दें। प्रेस करने से ये फ़ायदा होगा कि मैं जो भी लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि हम किस तरीके आज की इस वीडियो में आपको ये बताऊँगा कि हम किस तरीके से अपने नाम का वो रिंग ट्यून बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपना गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद गूगल में जाना है, गूगल पे क्लिक करना है। उसके बाद लिखना है यहाँ पे FDMR, जैसे मैं लेट सपोज करना कोई भी नाम लिख लेता हूँ, आसिफ। उसके बाद ये ओके कर देना। उसके लिए पहली वाली वेबसाइट आई रहेगी फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंग ट्यून.com, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ वेबसाइट ओपन हो जाएगी। उसके बाद ये देखिए, ये जो डाउनलोड का बटन आ रही है, देखिए ये, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये हमें डाउनलोड का ऑप्शन दे देगा। ये देखिए, उसके डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप देखिए रिंग ट्यून सुनिएगा। ये देखिए, ये देखिए, इसे म्यूज़िक भी पीछे, इसे पीछे से म्यूज़िक भी लगा हो। तो लेट सपोज मैं कोई एक दो और सर्च कर लेता हूँ। इसमें इधर मैं अपना नाम लिख लेता हूँ। मैं लिख लेता हूँ हमज़ा। हमज़ा। सबसे पहले आपको FDMR ये ज़रूर लिखना है। उसके बाद जो भी नाम लिखना है बस उसके बाद पहली वेबसाइट पे क्लिक कर देना है, हो जाएगी। उसके बाद इसमें भी ऐसे ही है, देखिए ये मैं डाउनलोड पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद ये स्टार्ट डाउनलोड पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए कुछ सेकंड में कुछ KB की फ़ाइल है ये देखिए आप दूसरे में। Please pick up the phone. Mr. Hamza, please pick up the phone. Mr. Hamza, please pick up the phone. Mr. तो ये देखे आपने, ये please देखा pick कि up the ये, phone. तो जैसे आप ने ये देखा कि मेरे नाम का भी रिंग ट्यून चल रहा था। तो बस आज की वीडियो में मुझे आपको यही बताना था। आज की इस वीडियो में बस मुझे आपको यही बताना था। प्लीज़ मेरे चैनल को अपने दोस्तों से भी शेयर करें। मैं इसमें डेली लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, जो कि आपको बहुत फ़ायदेमंद होगी, जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकती है। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।